अरे यार, अगर तुम्हारी बिल्ली बुर्ज खलीफा से भी गिरे तो भी बच जाएगी? सुनने में थोड़ा अजीब लगता है ना। चलो पता करते हैं कैसे। देखो, बिल्लियों के पास एक कमाल की ताकत होती है जिसे कहते हैं टर्मिनल वेलोसिटी। इसका मतलब गिरते वक्त बिल्ली की रफ्तार एक लिमिट तक पहुंचकर रुक जाती है। तो अब चाहे बुर्ज खलीफा से गिरे या पहली मंजिल से, बिल्ली के लिए तो एक जैसी बात है। क्योंकि जैसे ही बिल्ली 60 मीटर प्रति सेकंड की स्पीड से गिरती है, वैसे ही उसकी रफ्तार रुक जाती है और चोट लगने का खतरा भी कम हो जाता है। तो अगली बार जब भी तुम्हारी बिल्ली ऊंचाई से छलांग लगाए तो टेंशन मत लेना। साइंस और बिल्लियों ने यह भी मैनेज कर लिया है। और हाँ, इस वीडियो को शेयर करना मत भूलना ताकि सबको पता चल सके। वीडियो को लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो।